व्हाट्सअप गाइस, तो आज हम देखने वाले कि राइस्टर पर जब पूरी स्क्वाड ने रश करा तो अकेले राइस्टर ने सिर्फ पिस्टल से ही उनके 2 बंदे नॉक करे एंड सामने की स्क्वाड के एक बंदे ने उनको नॉक कर दिया, यानी कि फिनिश कर दिया। एंड उसके बाद ज्ञान गेमिंग के क्या रिएक्शन थे राइस्टर के हेडशॉट से रिलेटेड, तो चलिए देखते हैं ज्ञान गेमिंग के रिएक्शन। एक लगा बहुत मस्त। हेलमेट अच्छा है। ये हुई है एक्टिवेट राइट। कार का एक्टिवेटर दिखा है, लेकिन हम बनने वाले हैं सर। अरे गया हमारी चच्चा राई खत्म।